ये बेस मॉडल विक्टोरिस है जिसमें कस्टमर चाहते थे कि उनके साउंड पर साउंड क्लैरिटी और क्वालिटी आए, तो हमने उन्हें प्योर SQ सेटअप इंस्टॉल करके दिया है, विच इज इटालियन ब्रांड ऑडिसन। इस कार पर हमने कंप्लीट ऑडिसन का ऑडियो सेटअप इंस्टॉल किया है। फ्रंट डोर्स पर हमने ऑडिसन के 3-वे कंपोनेंट स्पीकर्स इंस्टॉल किए हैं, जिसमें कि ट्विटर जेन्युइनली आपके पैनल्स पर इंस्टॉल हो जाता है। मिड रेंज स्पीकर्स पिलर पॉड्स पर इंस्टॉल हो जाते हैं, जिसका पिलर पॉड हमने खुद ही कस्टम डिजाइन किया है। फ्रंट डोर्स के वूफर्स उसके डोर पर प्लेस हो जाते हैं। लास्टली हमने इसके रेयर डोर्स पर इंस्टॉल किया है ऑडिसन के ही कोएक्सियल स्पीकर्स, जिसके कोएक्सियल स्पीकर्स डायरेक्टली डोर पर जाकर प्लेस हो जाते हैं। बेस बूस्ट करने के लिए हमने इसमें ऑडिसन का ही एक्टिव बेस बॉक्स इंस्टॉल किया है। फाइनली ये पूरा ऑडियो सेटअप हमने ट्यून किया है नाकामिची के विच इज पावर्ड बाय फिडेला एम्पलीफायर प्लस इंटीग्रेटेड DSP के साथ। इसमें आपको 4 चैनल एम्पलीफायर मिलती है, 70 वॉट्स पर चैनल प्लस 8 चैनल DSP मिलता है। आइए आपको एक्सपीरियंस कराते हैं इस कार का प्योर SQ सेटअप एक्सपीरियंस। ये जो हल्का हल्का सुरूर है, ये तेरी नजर का कसूर है। जो करे भी नहीं कदे इल्जाम दिए फिरा, एक नाम है वो भी बदनाम दिए फिरा। एक तू है जो हक में खड़ी है इधर तक, बाकी दुनिया खिलाफ है। जय हो शंकरा आदिदेव शंकरा, तेरे जाप के बिना आँखें तेरी कितनी हसी।